हेलो हाय। तो अब हमें जो क्रिसमस गिफ्ट मिले थे अब हम उसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। इतने सारे तो कुछ दो आइटम हमारे जैसे ये और बाकी वन है। तो अब इन सब का करेंगे अनबॉक्सिंग। लेट्स गो। तो पहले ऑक्यूलस से करेंगे। मेरा तो ये थोड़ा बहुत खुला ही हुआ है ऐसे यार पैकेजिंग में। तो इसको ऐसे वहाँ से ऊपर वाले शॉट भी हमारे पास। ये बॉक्स वगैरह इस पर सीरियल नंबर वगैरह है। रेडी? ऐसे ऊपर उठाओ। 3, 2, 1। तो ये इसके कंट्रोलर्स एंड देन इसके अंदर वायर्स वगैरह होंगे। इसको खोल देते हैं ऐसे। तो ये इंस्ट्रक्शन मैनुअल एंड देन टाइप सी केबल और पावर सप्लाई। इसको बंद रखते हैं। ये मेन आइटम। तो इसके अंदर ये भी सेट करना पड़ेगा ये। तो इसके अंदर मेन क्या होता है कि इसमें आपको और सेंसर नीचे है साइडों में। इसके अंदर ये कैमरे हैं 1, 2, 3, 4। ये आपको ट्रैक कर लेता है हर जगह से कैमरे की वजह से। तो आपको जो रूम के कॉर्नर में जो वो लगाने होते हैं सेंसर वगैरह वो नहीं लगेंगे। इसी से हो जाएगा। और फिर ये अगर आप चश्मे पहनते हो तो उसके लिए इसके ऊपर बना भी हुआ है माइक्रोफोन्स। ये रेजर सायरन एक्स का है ऐसे दिखाएगा शायद इसमें। अब इसको खोलते हैं। ये हमारा स्ट्रीमिंग सेटअप के लिए है जब हम स्ट्रीमिंग सेटअप शुरू करेंगे। और फिर मैं वैसे टेप थी मैंने तो आईफोन थी टैब इसमें भी था वो मुड़ रहा है। तो ये खुला। wait brother. Oh, here we go. इसकी पैकेजिंग अच्छी है। तो ये माइक्रोफोन यहाँ से वॉल्यूम अप डाउन म्यूट का बटन और ये स्टैंड में लगाने के लिए वही हमारे वाले में सीधा लग जाएगा। तो इसको हटाते हैं तो इंस्ट्रक्शन मैनुअल है और इसके अंदर स्टिकर्स भी होते हैं। Probably. और ये स्टिकर्स भी हैं इसके साथ। Mount adapter. माउंट अडेप्टर क्या बात है। ये रखने का इसका ऐसे रख दो। इसको दिख रहेगा ब्लैक होगा। इसको इस पर रखते हैं तो ऐसे रख दो फिर ये इस पे लग जाएगा हमारे पास। लेकिन वैसा माउंट है तो हम उस पर लगा देंगे। और ये इसकी केबल टाइप सी है ना इसमें? नहीं, ओह USB to micro USB. माइक्रो यूएसबी वाली केबल है इसमें। तो अब ये भी हो गया। इसको अब हम बाद में एक रोलिंग वीडियो दिखाएंगे सिनेमैटिक हमारे सेटअप की। तो उसमें देखना इस सारी चीज़ यूज होंगी। पहले इसको कर लेते हैं। ओह लिखा गया। तो ये कैमरा आप इसको अनबॉक्स करते हैं। ये मैंने नहीं लिया इसने लिया। और इसकी इतनी गंदी नहीं है यार बीच में। इंस्ट्रक्शन मैनुअल है। It's not turning back. और इसके अंदर और स्टिकर होंगे आई गेस। सेम वही सेटअप जो माइक्रोफोन के साथ था। ये भी रेजर का है। तो ये इसका वो केबल के साथ और कुछ नहीं है इसके अंदर बस ये माउंट कर सकते हैं। ये सीधा मॉनिटर के ऊपर ऐसे लग जाएगा। इसको भी दिखाते हैं हम सेट करके लास्ट में ऐसे। तो ये भी अब जो लास्ट में सिनेमैटिक शॉट आएगा वहाँ पे आ जाएगी। और अब करते हैं इसको। ये गिफ्ट मेरे को मिला। ये फ्लाइट सिमुलेटर के लिए तो इससे प्लेन बना सकते हैं गेम के अंदर। ये है तो प्ले स्टेशन का लेकिन इसको पीसी के साथ भी यूज़ कर सकते हैं। खोलते हैं। तो ये वारंटी कार्ड सारा
सारा सिस्टम इसमें और कुछ है इंस्ट्रक्शन मैन यहाँ पे है मेन पार्ट तो ये throttle and this is the joystick तो ऐसे ऊपर जाएंगे and you can fly like this ऐसे and then उल्टा so ऐसा है तो ये throttle and then the flying stick तो इसको भी अब हम जो स्ट्रीम करेंगे होपफुली आज रात को उसमें दिख जाएगा आज रात में वीडियो तो लेट आएगी पर स्ट्रीम ऑलरेडी हो चुका होगा तो उसको देख लेना और Peace out. यही अनबॉक्सिंग थी सी यू गाइस इन द नेक्स्ट वन बाय बाय